अक्सर बदलते मौसम के कारण लोगों की तबीयत खराब होना लाजमी है, तो वहीं बदलते मौसम के कारण ज़्यादातर लोग सर्दी जुकाम से परेशान रहते हैं, जिसके कारण उनके नाक भी ब्लॉकेज हो जाते हैं। हालांकि लोग सर्दी जुकाम से निजात पाने के लिए महंगे कफ सिरप का इस्तेमाल करते हैं, यानी कफ सिरप का सेवन करते हैं, जिसके कारण उन्हें साइड इफ़ेक्ट होने का भी खतरा बना रहता है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे कफ सिरप के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जो आप आसानी से अपने घर पर ही बना सकते हैं, जिससे आपकी सर्दी खांसी की समस्या दूर होगी। इसके अलावा आपको कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। इस कफ सिरप को बनाने के लिए आप सबसे पहले अदरक, शहद, नींबू और ग्लिसरीन को लें। हालांकि आपको बता दें कि अदरक में एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल के तत्व मौजूद होते हैं जो आपकी सर्दी जुकाम को दूर करते हैं। वहीं शहद शरीर को इन्फेक्शन से हमेशा दूर रखता है। हालांकि शहद में मौजूद एंटी माइक्रोबियल और एंटीऑक्सीडेंट के कारण आप सर्दी खांसी से आसानी से निजात पा सकते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए नींबू की, तो नींबू हमारी सेहत के साथ साथ त्वचा के लिए भी काफ़ी कारगर साबित होता है। साथ ही नींबू शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत भी बनाता है। अब आपको बताते हैं कि कफ सिरप कैसे बनाएं। उसके लिए आप सबसे पहले अदरक, नींबू और शहद को एक कटोरी में रखें। उसके बाद अदरक को छीलकर उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लें और नींबू को कद्दूकस करें और अलग से एक कटोरे में पानी गर्म करें। उसके बाद गर्म पानी में 200 ग्राम कटी हुई अदरक को डालें और उसे गर्म करें और फिर उसमें कद्दूकस किया हुआ नींबू डालकर अच्छे से उबालें। फिर इन सब चीज़ों को एक बोतल में छान लें और फिर उस पानी को गर्म करें। उसके बाद उसमें शहद की थोड़ी मात्रा डालें। फिर उसके बाद नींबू का रस डालकर उसे धीमी आंच पर पकने के लिए छोड़ दें। जब वो पक जाए तो उसमें ग्लिसरीन मिलाकर उसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दें और रोज़ इसका एक दिन में 2 बार सेवन करें। ऐसा करने से आप जल्द ही खांसी और जुकाम से निजात पा सकते हैं। हेल्थ से रानी की रिपोर्ट। अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।